बहुत ज्यादा सांस फूलता है, ब्रीदिंग की प्रॉब्लम रहती है, कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है, बीपी की दवाई लेनी पड़ती है, केवल एक प्रैक्टिस डेली करनी है। चेस्ट ओपनिंग प्रैक्टिस है, आपकी हार्ट हेल्थ को अच्छा करेगी, आपकी ब्रीदिंग प्रॉब्लम को भी ठीक करेगी। दोनों हाथ सामने, सांस भर के हाथ पीछे, सांस छोड़ के आगे, मुंह से सांस छोड़ेंगे। ब्रीथ इन, तो इस प्रैक्टिस को डेली करें। 30 सेकंड से स्टार्ट करके आप इसको 1 से 2 मिनट के लिए कर सकते हैं। और भी मेरी ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस को ऐड कीजिए। इस तरीके की वीडियो के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।